जी तो दोस्तों, ये जो वीडियो आपको मैं दिखा रहा हूँ, इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। वीडियो को मुकम्मल देखें। गाड़ी की मिसिंग के हवाले से बड़ी अहम वीडियो है ये। आप लोगों को ये बहुत काम दे सकती है और बहुत फ़ायदा दे सकती है। जो लोग काम सीखने वाले होते हैं या जो लोग ख़ुद काम करना चाहते हैं या जो ड्राइवर हजरात होते हैं जो रास्तों में परेशान होते हैं, उनको पता नहीं होता इल्म है, इसको सीखना चाहिए। और इल्म को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जो लोग चैनल पर नहीं हो, चैनल को सब्सक्राइब करें। और जो लोग हमारे पेज पर वीडियो को देख रहे हैं, वो पेज को लाइक करें और फॉलो करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, इल्म को फैलाएँ। इसके लिए मैं गाड़ी को स्टार्ट कर लेता हूँ, अभी स्लो मारता हूँ। देखिए, आपको मिसिंग महसूस हो रही है गाड़ी में। मैं गाड़ी को एक्सीलेटर दे रहा हूँ। अब हम चेक करेंगे कि इसका नंबर एक प्लग वायर। और प्लग वायर आपने कैसे उतारनी है? आपने उतारनी है प्लास की मदद से। देखें, प्लास जिसके ऊपर कोई कवर वगैरह चढ़ा हो, ठीक है। ये नहीं तो वैसे आपको करंट लग सकता है, हल्का फुल्का, इतना नहीं है कोई करंट से कोई इंसान मर जाए, लेकिन ये हल्का फुल्का शॉर्ट आपको लग सकता है क्योंकि तार में करंट होता है। तो इसकी एक वायर उतार के चेक कर लेते हैं कि गाड़ी कौन से नंबर से मिसिंग कर रही है। चलें उतारें। देखें, जैसे ही तार को उतारा तो गाड़ी मिसिंग ज़्यादा, इंजन वाइब्रेट करने लग गया, ठीक है। एक को उतारा हमने, इसका मतलब है इसका ये प्लग ठीक है, स्पार्क प्लग ख़राब नहीं है। अब हम दूसरे नंबर वाली उतार लेते हैं। जैसे कि हमने दूसरे नंबर वाली वायर उतारी तो कोई इंजन में वाइब्रेशन ख़त्म नहीं हुई और स्पार्क प्लग से टक टक की आवाज़ आ रही है। इसका मतलब ये हुआ कि इसका जो 2 नंबर वाला प्लग है वो स्पार्क प्लग ख़राब है, शॉर्ट है, वो चेंज करना पड़ेगा। अब उसको खोल के आपको दिखा देता हूँ कि मैं वो ख़राब है या नहीं है आगे से। और जो फ्यूल इंजेक्टर वाली गाड़ी होती है उनके इंजेक्टरों में करंट का मसला भी हो सकता है, कोयल ख़राब हो सकती है, इग्निशन कोयल जो उसकी लगी होती है, और उसका प्लग भी ख़राब हो सकता है। उसको भी चेक करने का तरीका यही है। तो चलें, इसको स्पार्क प्लग को बाहर निकाल लेते हैं और देख लेते हैं कि इसकी आगे से पोजीशन क्या है। अच्छा, तो दोस्तों, जैसे कि देखें, इसका स्पार्क प्लग जैसे ही हमने बाहर निकाला और इसके आगे जो ऑयल आया हुआ है। अब ये वजह क्या होती है, इसकी क्या वजह को ऑयल आने की? इसकी वजह ये होती है कि जो गाड़ी ऑयल कम कर रही हो, इंजन का ऑयल पी रही हो, वो गाड़ी स्पार्क प्लग लाजमी ख़राब करेगी, लाजमी शॉर्ट करेगी। इसका एक मैं हल भी आपको बता देता हूँ कि अगर प्लग बार बार शॉर्ट हो रहा हो, आपके पास पैसे नहीं है, आप अभी इंजन नहीं बनवा सकते, तो इसके लिए आपने क्या करना है, आपने इसके ऊपर एक अडाप्टर लगा होता है, इसके ऊपर एक कवर लगता है जो इस प्लग को दूसरे इंजन से दूर कर देता है ऑयल से, ताकि ऑयल उसके ऊपर न चढ़े। तो मैं आपको अडाप्टर दिखा भी देता हूँ। एक किस्म को सॉकेट होती है, नट होता है जो इसके ऊपर लग जाता है। अच्छा, तो फ्रेंड ये देखें, ये सॉकेट होती है, ठीक है। ये जो मैं सॉकेट आपको दिखा रहा हूँ वो दूसरा स्पार्क प्लग देखें, उसके ऊपर ये सॉकेट यहाँ पर नहीं चढ़ी। और ये सॉकेट और एक सॉकेट जो है अडाप्टर जिसको हम बोलते हैं, ये एक और किस्म का भी आता है जो आगे से बंद होता है, तो वो भी आप लेके लगा सकते हैं। वो ज़्यादा बेहतर रहता है, उसके ऊपर अंदर ऑयल नहीं आता, तो आप वो लगा लें, ज़्यादा बेहतर अगर मिल जाए तो ये भी, इससे भी काम चला सकते हैं। आप प्लग दूर हो जाता है। और फिर आप जो होता है ना छोटी चूड़ी वाला एक प्लग, 2 स्टोक जो गाड़ी होती है उसमें आते हैं, वो अभी आप लगा सकते हैं। तो अभी हम ये लगा लेते हैं। वीडियो बड़ी काम की आप, क्योंकि ये वीडियो आपको बड़ा फ़ायदा देगी, तो इसको हम लगा लेते हैं और गाड़ी को फिर चेक करते हैं कि गाड़ी अभी मिसिंग कर रही है या नहीं कर रही। और एक तरीका और मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपकी गाड़ी का प्लग शॉर्ट हो जाए, इस तरह से आपके पास प्लग ना हो, तो फिर आपने क्या करना है? तो फिर आपने करना है क्या है, आपने इसको प्लग को आग में जलाना है, आग में, ठीक है। अगर आपके पास सिलेंडर वाला गैस वाली आग है, उस पर मौजूद है, उसके इसके ऊपर जलाएं, 8-10 मिनट सही से हीट हो जाए ताकि इसके अंदर जो ऑयल है वो जल जाए, ख़त्म हो जाए, तो फिर आप गाड़ी इतना टाइम चला सकते हैं और स्टार्ट कर सकते हैं इस तरह से। अच्छा, अगर आपके पास लकड़ी की आग है जो, उससे भी जला के आप काम चला सकते हैं। अगर आपके पास स्पार्क प्लग अवेलेबल है तो आप रिप्लेस कर दें और इसके ऊपर वो सॉकेट लगा लें ताकि गाड़ी बार बार प्लग शॉर्ट ना करे, अगर बार बार शॉर्ट कर रही हो। अच्छा, तो दोस्तों, अब हम गाड़ी को स्टार्ट कर लेते हैं और गाड़ी को चेक कर लेते हैं कि मिसिंग कर रही है या नहीं कर रही है। अब इंजन की साउंड कैसी है? आप देखें जी, इंजन की बिल्कुल साउंड भी ठीक है। अब हम वो वाली प्लग वायर उतार कर चेक करेंगे। देखिए, इंजन को बिल्कुल फ़र्क पड़ेगा और इंजन मिसिंग करेगा। और इंजन की साउंड आप चेक, और इस वजह से प्रॉब्लम ये होती है, गाड़ी चढ़ाई नहीं चढ़ती, मिसिंग करती है बहुत ज़्यादा। गाड़ी चढ़ाई में चढ़ेगी नहीं और बहुत ज़्यादा मिसिंग करेगी। और पेट्रोल को तो ये खाएगी क्या, पिएगी ये। तो अब वो वायर उतारें। देखें, जैसे ही वायर उतारी तो इंजन वाइब्रेट करने लग गया, तो वापस लगाएंगे तो इंजन बिल्कुल ठीक हो जाएगा।